मध्य प्रदेश में कफ सिरप से मौत का आंकड़ा बढ़ गया है। कफ सिरप से मरने वाले बच्चों की संख्या 20 हो गई है। मध्य प्रदेश के डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल ने 20 बच्चों की मौत की पुष्टि की है। छिंदवाड़ा में 17, बैतूल में 2, जबकि पांढुर्णा जिले में 1 बच्चे की मौत हुई है, जबकि कई बच्चे अभी भी गंभीर हैं, जिनका इलाज नागपुर में चल रहा है। बच्चों का इलाज नागपुर में, जैसा हमने आपको बताया, इस वक्त किया जा रहा है। तो अब मरने वालों का जो नंबर है बच्चों का, वो अब बढ़ गया है और अब वो बढ़कर 20 हो गया है। 20 बच्चों के मरने की पुष्टि कर दी गई है। उधर मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में जहरीले कोल्ड्रिफ कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। डीसीजीआई के निर्देश पर अब इंदौर की एआरसी फार्मा कंपनी की जांच में भी बड़ी लापरवाहियां सामने आई हैं। जांच के बाद कंपनी में कफ सिरप का प्रोडक्शन फौरन रोक दिया गया है और मेडिकल स्टोर्स पर मौजूद जितना भी स्टॉक है उसकी बिक्री पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी गई है, बैन लगा दिया गया है। ड्रग्स कंट्रोल जनरल ऑफ इंडिया के निर्देश पर केंद्र और राज्य की टीमों ने उन कंपनियों पर जांच शुरू की जो कफ सिरप बनाती हैं। जांच के दौरान ही इंदौर की एआरसी फार्मास्यूटिकल कंपनी भी अब जांच के दायरे में आ चुकी है। कंपनी को बंद कर दिया गया है, ताला लगा है, क्योंकि गंभीर लापरवाहियां मिली हैं। हालांकि ड्रग्स कंट्रोल जनरल ऑफ इंडिया के निर्देश पर उन कफ सिरप बनाने वाली कंपनियों पर रिस्क बेस्ड इंस्पेक्शन किया गया था, उसमें बड़ी खामियां मिली हैं और रिपोर्ट जो है वो लगभग 89 पेज की है। 89 पेज की रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि कंपनी के अंदर कफ सिरप बनाने के लिए फंगस वाले पानी का इस्तेमाल किया जा रहा था। फंगस वाले पानी का इस्तेमाल किया जा रहा था। तस्वीरों में इस वक्त आप एआरसी फार्मास्यूटिकल्स कंपनी को देख रहे हैं। इस कंपनी को बंद कर दिया गया है और इस कंपनी के अंदर कफ सिरप का निर्माण काम चल रहा था। अंदर की कुछ और तस्वीरें दिखाते हैं कि आखिर इस कंपनी के अंदर कैसे कुछ दवाइयां बनाई जा रही थी। तमिलनाडु के श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी की तरह ही यहाँ पर बड़ी लापरवाही मिली है और ठीक उसी की तरह गंदे तरीके से यहाँ पर कफ सिरप का उत्पादन किया जा रहा था। और न्यूज 18 इंडिया ने कफ सिरप से मौत के मामले में मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर दिनेश श्रीवास्तव से बात की। उन्होंने ये माना कि जांच प्रक्रिया बेहद स्लो है, धीमी है और लैब की जो क्षमता है वो लिमिटेड है, सीमित है। मध्य प्रदेश में जहरीला कफ सिरप पीने से 20 बच्चों की मौत हो चुकी है। अभी भी 7 से लेकर 8 बच्चे जिंदगी और मौत के बीच नागपुर के अस्पताल में झूल रहे हैं। क्या तैयारी थी सरकार की ऐसी स्थिति में? इस वक्त हमारे साथ भोपाल में मध्य प्रदेश के स्टेट ड्रग कंट्रोलर दिनेश श्रीवास्तव जी मेरे साथ हैं। सर, बच्चों की लगातार मौतें हो रही, रोज आंकड़ा बढ़ रहा है, मतलब हम ये समझना चाह रहे हैं कितने सैंपल आपके पास अब तक आ चुके हैं और मतलब क्या स्थिति है? ये जो घटना हुई है ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, ये नहीं होनी चाहिए थी और पीड़ित परिवारों के संग पूरी राज्य सरकार है और जो भी यथोचित सहायता प्रदान की जानी चाहिए वो अभी सरकार उसको कर भी रही है। जहाँ तक सैंपल्स की बात है, हमारे पास 19 सैंपल्स आए थे उस क्षेत्र से, जितने भी इस कॉम्बिनेशन के सैंपल्स हैं। सेंट्रल ड्रग अथॉरिटी और स्टेट की जो एक संयुक्त टीम द्वारा इसको पूरे सैंपल्स लिए गए थे और इनको प्रायोरिटी पे हम लोगों ने टेस्ट करके 19 में से 3 अमानक पाए थे और तीनों को तत्काल प्रभाव से बैन किया गया था। तो सर, इसमें अब जैसे गुजरात की 2 कंपनियां ब्रांड नेम थे जिनको आपने बैन किया, इसके साथ साथ कोल्ड्रिफ को किया, इसके बाद आगे और कोई आपको अमानक मिला क्या? अभी अमानक की स्थिति नहीं आई है, हमारे टेस्ट निरंतर चल रहे हैं। अभी तक 3 अमानक हुए हैं और तीनों को बैन किया गया है और इस संबंध में संबंधित राज्य के ड्रग कंट्रोलर को भी पत्र जारी किया गया है और उनके द्वारा भी पूरे एडवाइजरीज बाकी राज्यों को भी जारी की गई हैं। उन्होंने ये भी जानकारियां सभी राज्यों को साझा करी हैं कि उस कंपनी से कहां-कहां पर कितने बॉटल्स की सप्लाई की थी। सरकार और सिस्टम लगातार एक्शन मोड में है, लेकिन सवाल यह है कि इस जानलेवा लापरवाही की असली कड़ी है तो कौन है? कफ सिरप कांड का असली गुनहगार कौन है? मासूमों की मौत के पीछे कौन सी क्रोनोलॉजी है? वो कौन सा किरदार है
जो मासूमों का काल बना। कल्पना कीजिए, आधुनिकता के इस दौर में जब हर मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग की सघन निगरानी की जा सकती है, तो फिर आखिर कफ सिरप के नाम पर मासूमों को जहर कैसे पिला दिया गया है? कैसे सेहत को दुरुस्त करने वाला कफ सिरप किडनी फेलियर की वजह बन गया और मध्य प्रदेश के 20 मासूमों को अपनी जान गंवानी पड़ गई? ये बेहद दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण घटना में छिंदवाड़ा और बांडूना और बैतूल में मिला के 20 मासूम बच्चों की मृत्यु हो चुकी है। सरकार बहुत सख्त है। अब तक छिंदवाड़ा में 17, बैतूल में 2, पांढुर्ना में 1 मासूम अपनी जान गंवा चुका है। ये सिर्फ मौतें नहीं हैं, ये सवाल हैं जो कई परिवारों के लिए कभी न भूल पाने वाला जख्म बन गए हैं। ये सवाल प्रशासन, डॉक्टर, दवा निर्माता और नियमों की जिम्मेदारी पर भी हैं। कैसे इतनी बड़ी लापरवाही हुई और कौन इस त्रासदी का असली गुनहगार है? हर सवाल में मासूमों की हंसी गुम हुई और अब देश की निगाहें इसी पर हैं कि क्या सिस्टम ऐसी घटनाओं को रोक पाएगा या फिर मासूमों की मौतें सिर्फ आंकड़ों में रह जाएंगी। और शायद यही वजह है कि अब हर नई मौत पर पोस्टमार्टम शुरू कर दिया गया है। कांग्रेस मांग कर रही है कि दोषियों पर ऐसी कार्रवाई हो जो नजीर बन सके। डायरेक्टर जनरल ऑफ ड्रग एंड कंट्रोल कॉन्ट्रेक्चुअल लेवल पर रखे गए। इतने बड़े देश में रेगुलर डायरेक्टर जनरल नहीं मिलता इनको। और अपॉइंटमेंट कमेटी एंड कैबिनेट नकाए फैसला है। और मिस्टर रघुवंशी जो हैं कंट्रोचुअल बेसिस पर है 1 अप्रैल 2025 से। तो सरकार कुछ ही लोगों को मौका देती है या उन्हीं के माध्यम से सिस्टम को चलाना चाहती है। अब कॉन्ट्रेक्चुअल डायरेक्टर जनरल को क्या इतना ज़्यादा पड़ी हुई या गंभीरता है कि नीचे कंट्रोल करे? इस घटना ने पूरे सिस्टम पर सवाल खड़े कर दिए हैं। उस चेन पर सवाल खड़े किए हैं जो दवाओं को पीड़ितों तक पहुंचाती है। यही वजह है कि रतलाम में प्रशासन जागा है। 6 से ज्यादा दुकानों पर दवाइयों की जांच की गई, सैंपल लिए गए, उन्हें जांच के लिए भेजा गया। अभी हमने यहाँ पे बाल चिकित्सालय का जो स्टॉक शॉप है वहाँ पे जाके देखा। वहाँ पे ऐसी कोई कंपनी की दवाई हमें पाई नहीं गई जो कि बैंड है। इसके अलावा हमने बाहर प्राइवेट शॉप्स भी देखी। एक जगह हमको एक कंपनी की फाइल जो मेडिसिन जो कि डी नोटिफाई करवा दी गई है या इन प्रोसेस में है, सब स्टैंडर्ड है, उसके हमने सैंपल्स कलेक्ट करे हैं और उसकी अभी सेल करना अभी हमने यहाँ पे मना करने के निर्देश करे हैं। इसके अलावा एक और हमने जो थोक मार्केट है फार्मा का, वहाँ पे भी एक बालाजी इंटरप्राइजेस पे एक कोल्ड सिरप जो कि सब स्टैंडर्ड क्वालिटी की है वो पाई गई है। उधर परासिया के सरकारी अस्पताल के डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी पर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने विरोध जताया है। आईएमए का कहना है कि डॉक्टर का काम दवा लिखना है, ट्रायल करना नहीं। डॉक्टर तो दवाई को लिखता है और विक्रेता उसको बेचता है, रिटेलर उसको बेचता है। इसमें डॉक्टर दोषी कैसे सोचता है? दवा का निर्माण तो दवा कंपनियां करती हैं, ड्रग कंट्रोलर से पास करता है और फिर दवाइयाँ मार्केट में आती है। पूरी प्रॉपर चेन होती है जिसके को पास करके फिर दवाइयाँ रिटेलर के पास में आती है और डॉक्टर उसको प्रिस्क्राइब करता है। तो इसमें तो कोई गलती है नहीं। तो दवाइयों की गुणवत्ता की जांच करना डॉक्टर काम नहीं है, ये काम ड्रग कंट्रोलर का, फूड इंस्पेक्टर का, इन सब लोगों का है। तो वो उस चेंज पे भी एक प्रॉपर पूरी कार्रवाई होना चाहिए कि ये किस लेवल पे फॉल्ट आया है। सिर्फ डॉक्टर उस पर दोषी कैसे हो सकता है? यही नहीं, जबलपुर ड्रग्स एंड केमिस्ट एसोसिएशन के मुताबिक कंपनी ने सिरप का कंपोजिशन गलत बनाया और 2023 की गाइडलाइंस का पालन नहीं हुआ। सिरप 5 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं दिया जाना चाहिए था, बावजूद इसके सप्लाई किया गया और पीड़ित बच्चों को दिया गया। जब यहाँ से इसमें लेवलिंग होना चाहिए था, स्ट्रक्चर दिशा निर्देश होना चाहिए था कि यह 5 साल से कम बच्चों को नहीं दिया जाना चाहिए, तो ये मेजर चूक हुई है यहाँ पे। और कुछ गलती इसमें डॉक्टर से भी चूक हुई है इसमें कि जब सिरप दिया जाना चाहिए था, 5 साल से कम बच्चों को नहीं दिया जाना चाहिए था।
जो कार्रवाई होती है? नहीं, ये कार्रवाई सफिशिएंट नहीं है। ये तो बहुत बड़ा मुद्दा है, बहुत बड़ा विषय है, बहुत ही दुखद प्रासंगिक घटना है। इसमें अंत तक कार्रवाई होनी चाहिए। मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप ने 20 मासूमों की जान ले ली। प्रशासन हर स्तर पर जांच कर रहा है। मेडिकल स्टोर से सैंपल लिए गए हैं और कंपनी के खिलाफ कार्रवाई जारी है। सिस्टम और नियमों की चेन पर सवाल खड़े हो चुके हैं। बच्चों की सुरक्षा के लिए अब सख्त कदम उठाने की जरूरत है। ये हादसा सिर्फ लापरवाही का परिणाम नहीं, बल्कि चेतावनी भी है कि दवा बनाने और डिस्ट्रीब्यूशन में नियमों का पालन हर कीमत पर होना चाहिए। दोषियों पर सख्त एक्शन ही इंसाफ का रास्ता है।